और भाई अभी एक्सीडेंट हो जाता। आराम से अंकल। भाई अभी एक्सीडेंट होते होते बच गया भाई, आंटी बच गई, एकदम साइकिल और स्कूटी पे हो जाता भाई। तो मोटो व्लॉग में मैं कौन सा कैमरा यूज़ करता हूँ ये आज मैं आप लोगों को अपने व्लॉग में बताने वाला हूँ। अभी मैं अराउंड 40+ चल रहा हूँ। टाइम है वॉइस चेक करने का एक बारी, तो अब 60 पे भगा आता हूँ भाई। सो हेलो गाइस एंड वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। गुड आफ्टरनून। और अभी का टाइम हो रहा है भाई दोपहर, और आपका भाई आ चुका है आज एकदम मोटो व्लॉग सेटअप पे। और वॉइस एकदम मुझे पता है कि एक नंबर आ रहा होगा। तो वैसे तो अभी मेरा वाइज़र खुला हुआ है, बट एक बारी सेफ्टी के लिए भाई क्लिप लगा लेते हैं अपना। हाँ तो भाई आज हम करेंगे एकदम मोटो व्लॉग। बिलरानी बाहर आके खड़ी हो चुकी है, तो अभी मैंने इसको थोड़ा बहुत कपड़ा वपड़ा मार दिया। तो एक बारी फ्रंट लुक चेक करो कितनी मस्त लग रही है। तो आज भाई डायरेक्ट एकदम मोटो व्लॉग से स्टार्ट कर रहे हैं। और भाई धूप इतनी है ना कि व्लॉग करने का मन ही नहीं करता भाई। फिलहाल आप लोगों से मिलते हैं रोड पे और भाई बातें करते हैं। तो लेट्स गो। और भाई अभी एक्सीडेंट हो जाता। आराम से अंकल। भाई साहब अभी हो गया था एकदम भाई। सो गाइस अभी आ चुके हम लोग रोड पे, और लेट मी नो कमेंट सेक्शन इन डाउन बिलो भाई वॉइस कैसा आ रहा कमेंट करके बताना। भाई अभी एक्सीडेंट होते होते बच गया भाई, आंटी बच गई, एकदम साइकिल और स्कूटी पे हो जाता भाई साहब। बच गया एकदम। वॉइस क्वालिटी कैसा रहा कमेंट सेक्शन में बता देना भाई एक बारी। ओ भाई टोटो वाला भाई इतना ज़्यादा लोड करके चला रहा है भाई, गजब गजब ही सी रिएक्शन देख रहे हो भाई मोटो व्लॉग पे भाई साहब। लास्ट वाले वीडियो में आप लोगों ने देखा था कि मैंने मतलब न्यू सेटअप तो करा है, बट क्या सीन है भाई, वॉइस मतलब कम आ रहा था और मतलब हवा का नॉइज़ बहुत ज़्यादा आ रहा था। इसी वजह से फिर से न्यू सेटअप करा है। तो अभी आप लोगों को वॉइस क्वालिटी कैसा रहा वो भी कमेंट करके बताना। अभी भाई अराउंड मैं 30 to 40 की स्पीड पे चल रहा हूँ, तो सही में वॉइस अच्छा ही आ रहा होगा भाई। बहुत मतलब इस बार तो मैंने अच्छा खासा माइक सेटअप करा, तो सही में अच्छा आ रहा होगा। तो लेट्स सी, देखते कैसा सीन होता है। फ़िलहाल तो अभी मैं जस्ट ऐसे ही निकल गए भाई हल्का फुल्का व्लॉग बनाने, क्योंकि आप लोगों को अपडेट देना पड़ता है ना भाई, क्योंकि उस पर नहीं हो पाया था ठीक ठाक, क्योंकि भाई हवा का नॉइज़ बहुत ज़्यादा आ रहा था इसी वजह से। तो मैंने सोचा एक बार फिर से ट्राई करते हैं और एक बार थोड़ा अलग टाइप से सेटअप करते हैं कि मतलब अपना काम भी बन जाए और आप लोगों को कुछ हेल्प भी मिले मेरे से। तो इसी वजह से तो भाई जितने भी मोटो व्लॉगर है, अगर अपने फ़ोन के कैमरे से अगर व्लॉग करते हैं तो भाई, अगर सिर्फ मोटो व्लॉगर के लिए बोल रहा हूँ, नॉर्मल व्लॉग्स बनाने के लिए नहीं। जैसे कि मैं नॉर्मल व्लॉग भी करता हूँ, मोटो व्लॉग भी। तो मोटो व्लॉग में मैं कौन सा कैमरा यूज़ करता हूँ ये आज मैं आप लोगों को अपने व्लॉग में बताने वाला हूँ। तो मोटो व्लॉग में भाई मैं ओपन कैमरा नाम है वो, उसको यूज़ करता हूँ। और उस पर माइक की सेटिंग बहुत ही ज़्यादा मस्त है, बहुत ही ज़्यादा। तो होप करता हूँ आप लोग वो डाउनलोड करके एक बार ट्राई करना ज़रूर। फ़िलहाल यहाँ से गाड़ी पहले मोड़ लेते हैं, फिर भाई बातें करते हैं। क्योंकि भाई मैं ना हाफ पैंट में इतना ज़्यादा दूर आता नहीं हूँ नॉर्मल, बट आज भाई हाफ पैंट में व्लॉग कर रहे हैं। तो ओपन कैमरा सिर्फ व्लॉग के लिए, मतलब मोटो व्लॉग के लिए मैं यूज़ करता हूँ इसी वजह से, क्योंकि उस पर माइक का सेटअप थोड़ा अच्छा रहता है, ठीक है। और अगर नॉर्मल कैमरा से अगर मैं व्लॉग करता हूँ, आप लोगों को तो पता है कि लेंस लगा के व्लॉग करता हूँ। तो लेंस लगाने पे अगर मेरा फ़ोन का कैमरा ऑन करता हूँ तो बहुत ज़्यादा क्रॉप हो जाता है। और ओपन कैमरा से अगर करता हूँ तो एकदम मतलब प्रॉपर मतलब वाइड एंगल होता है उस पर। तो अभी मैं उसी पे वीडियो शूट कर रहा हूँ, वही वाले ऐप से, ओपन कैमरा। तो आप लोगों को वीडियो क्वालिटी और वॉइस क्वालिटी सही आ रही होगी मेरे को जहाँ तक पता है। तो कमेंट सेक्शन में बता देना भाई कि वीडियो क्वालिटी और सब कुछ कैसा आ रहा है, कमेंट करके बताना। तो तब मुझे अच्छा से पता चल जाएगा कि भाई हाँ सही में आपके भाई का सेटअप बहुत ही ज़्यादा मस्त था। फिलहाल अभी चलते भाई घर। अब भाई एक्सीडेंट होते होते बच गया था भाई अभी तो आंटी के साथ। अभी मैं अराउंड 40+ चल रहा हूँ। तो अब वॉइस क्वालिटी कैसा रहा कमेंट करके बताना भाई, क्योंकि अब टाइम है वॉइस चेक करने का एक बारी। तो अब 60 पे भगा आता हूँ भाई। तो अभी वॉइस क्वालिटी कैसा आ रहा कमेंट करके बताना। हवा का नॉइज़ ज़्यादा आ रहा है या वॉइस क्वालिटी मैं जैसे नॉर्मली बात करता हूँ वैसे ही कर रहा था। बाकी तो भाई जो एडिटिंग करूँगा उसी पे पता चलेगा। फ़िलहाल अभी निकलते भाई घर के लिए। तो चलो और देखते भाई कैसा वीडियो बना है। बाकी सब तो भाई एडिटिंग में ही पता चलेगा, बाकी अभी का तो नहीं पता।
वैसे भाई रिएक्शन बहुत ही ज़्यादा तगड़े तगड़े आते हैं। और भाई बिलो रानी में तेल भी नहीं है, देख रहे हो रेड वाले कांटा पे आ चुका है, मतलब इस पर अब पेट्रोल भरवाना पड़ेगा। लास्ट वाले व्लॉग में आप लोगों ने देखा था कि मैं गया था भाई पेट्रोल भरवाने, तो पेट्रोल तो भाई 100 का ही भरवाया था क्योंकि स्पीड नहीं था, ख़त्म हो गया था अभी। बट मैंने अभी मम्मी से पूछा तो मम्मी ने बोला अभी मत जाओ, कल आई थिंक भरवा लेंगे शायद हम लोग पेट्रोल दोबारा से, और इस बार टंकी फुल करवा लेंगे क्योंकि इतने दिन अब खाली रखना ठीक बात नहीं है भाई, इसीलिए। तो अभी चल रहा भाई घर, और लेट्स सी देखते क्या सीन होता है भाई, क्योंकि वॉइस क्वालिटी तो मेरे ख्याल से अच्छा ही आया होगा भाई। जिस हिसाब से मैंने सेटअप करा इस बार, उस हिसाब से मेरे को लगता है कि सही आया होगा। और ये भाई पार्ट 2 है, तो आई नो कि मैं मतलब पार्ट 2 पहली बार बना रहा हूँ किसी वीडियो का, ऐसे नॉर्मली बनाता नहीं हूँ। फ़िलहाल भाई घर आ चुका हूँ, और वॉइस क्वालिटी तो अभी तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी आ रही होगी मेरे को जहाँ तक पता है, क्योंकि भाई अभी ना कोई नॉइज़ ना कुछ, सिर्फ मेरा आवाज़। बट जब मोटो व्लॉग में, जैसे अभी तो मैं फ़िलहाल स्कूटी चला रहा हूँ अपनी बिलो रानी, अगर कोई बाइक या कोई सुपर बाइक कोई चलाता है तो उस पर थोड़ा सा वॉइस मतलब ना आवाज़ आने लगता है, चिर चिर करके, कुछ ऐसा ही। वैसे तो मेरे पास गोप्रो है नहीं, तो मैं इतना अमीर भी नहीं हूँ। फ़िलहाल भाई व्लॉग कैसा लगा ये कमेंट करके बताना। ये भाई था अपना मोटो व्लॉग सेटअप का पार्ट 2, मतलब माइक का सेटअप पार्ट 2। तो कैसा लगा कमेंट करके बताना भाई एक बारी। फिलहाल भाई आ चुके हैं बिलोनी को घर पे लेके, तो कैसा लग रहा है कमेंट करके बताना, और वॉइस क्वालिटी कैसा है तुम लोगों को वो भी कमेंट करके बताना। अगर आज का व्लॉग पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ताकि मेरा हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिले। तो मिलते गए नेक्स्ट व्लॉग में, और वॉइस क्वालिटी कैसा है कमेंट करके बताना। कुछ भी हेल्प मिला होगा तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे प्रेस कर देना। तो लव यू ऑल एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एंड बाय बाय।